नागपुर का वैभव माने जाने वाला मारबत उत्सव धूमधाम से मनाया गया। इस दौरान शहर के नेहरू पुतला चौक पर काली और पीली मारबत का ऐतिहासिक मिलन भी हुआ, जिसे देखने के लिए हजारों की तादाद में लोग पहुंचे। नागपुर में सुबह से बारिश हो रही है, लेकिन बारिश के बावजूद जो है मारबत का उत्साह कम नहीं हुआ है। इसकी तस्वीरें आप इस हुजूम से लगा सकते हो। और यहाँ कुछ ही देर पहले जो है काली मारबत और पीली मारबत का जो है मिलन हुआ है। ये एक ऐतिहासिक तस्वीर है जो कई वर्षों से जो है इसी चौराहा पर होती हुई आ रही है। आपको जिस तरह से बता दें कि सुबह से ही जो है नागपुर में बारिश की झड़ी लगी हुई थी, और इसके बावजूद जो है लोगों में मारबत का जो उत्साह है अपने चरम पर रहा था। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कितनी तादाद में जो लोग हैं यहाँ पे इस ऐतिहासिक क्षण को गवाह बनने के लिए यहाँ पे मौजूद हुए हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि लोग अपने गैलरी पे मौजूद हैं, अपने हाथ में मोबाइल फ़ोन लेकर इस ऐतिहासिक क्षण को अपने कैमरे में कैद करने के लिए। तस्वीरें देखिए कि दूसरे इलाके से निकली काली मारबत और टांडापेट से निकली पीली मारबत का जो ऐतिहासिक मिलन है इस नेहरू पुतले चौक पर किया गया है। और जहां पर जो है पारंपरिक तरीके से काली मारबत को गोल घुमाकर पीली मारबत के सामने एक मिलन दिखाया गया है। तो इस तरह की जो तस्वीरें हैं शायद ही दुनिया में किस तरह से देखने को मिले। और ये जो तस्वीर है, जो संस्कृति है, ये नागपुर की एक वैभव है, एक पहचान रखती है। तस्वीरों में देख सकते हैं कि कितनी बड़ी संख्या में जो लोग यहाँ मौजूद है और इस ऐतिहासिक क्षण को देखने के लिए यहाँ पे मौजूद है। इसके साथ ही साथ जो काली और पीली मारबत के अलावा यहाँ पे कई सारे बढ़िया जो है यहाँ पे मौजूद था। और इसका खास संदेश यही है कि समाज में जो बुरी बुराइयाँ हैं उसको इन मारबत के माध्यम से दूर किया जाए। नागपुर से वीडियो जर्नलिस्ट दीनू सातपुते के साथ मैं फैसल खान, यूसे न्यूज़ के लिए।